अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं प्यारे प्यारे व्यूवर्स। जायके का तड़का पंजाबी किचन में खुश आमदीद। आज मैं आपके लिए दूध की बड़ी ज़बरदस्त, बहुत यूनिक और बहुत डिफरेंट रेसिपी लेकर आई और मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत पसंद आएगी। जी, दूध का काढ़ा। बाज़ लोग इसको छुआनी भी बोलते हैं। ये मोस्टली बच्चों की डिलीवरी के बाद औरतों को दिया जाता है। ये इतनी हेल्दी रेसिपी है और इतनी फ़ायदेमंद है कि सर्दियों में बनाकर पीने से आपकी सर्दी मिनटों में भाग जाएगी और ये आपके जोड़ों को भी बहुत फ़ायदा देगी। नज़ला खांसी, इसमें भी ये बहुत फ़ायदेमंद है। तो चलिए जनाब, देर किस बात की, चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। इंग्रेडिएंट्स नोट कर लें। देसी घी चाहिए इसमें और दूध 3 से 4 कप। 1/4 प्याली मैंने लिया है बादाम। 1/4 कप है चीनी। 4 से 5 टेबलस्पून। 1/4 प्याली है किशमिश। 1/4 प्याली मैंने लिया है पिस्ता। 1/4 प्याली काजू। 1/2 टीस्पून है हल्दी और 2 टेबलस्पून है चारों मग्स। हल्दी इसका लाजमी इंग्रेडिएंट है, इसको हम स्किप नहीं कर सकते। अब हम तमाम ड्राई फ्रूट्स को मोटा मोटा कूट लेंगे। आप चाहें तो इसमें छुहारे भी ऐड कर सकते हैं, मुझे वो पसंद नहीं तो मैंने स्किप कर दिए हैं। जी व्यूवर्स, अब पैन में मैंने 2 से 3 टेबलस्पून लिया है देसी घी और अब हम इसमें अपने ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। बाज़ लोग इसमें नारियल, जिसे खोपरा बोलते हैं, वो भी ऐड करते हैं। ये आपकी मर्जी पे डिपेंड करता है कि आप उसको ऐड करते हैं या नहीं। अब घी में हम बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको रखा है ताकि हमारे ड्राई फ्रूट्स ना जलें। अब इसमें बादाम, पिस्ता और काजू ऐड करके मैं इनको हल्का सा फ्राई करूंगी। तो जी व्यूअर्स, इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत मज़े का बनता है और मुझे पूरी उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू व्यूअर्स हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। ये आपकी तरफ से प्यार होगा, इनाम होगा। अब इसमें चारों मग्स भी मैं ऐड करने लगी हूँ। लो फ्लेम पे हम इन सब चीज़ों को हल्के से भून लेंगे। फ्लेम का आपने ख़ास ख्याल रखना है, वरना आपके ड्राई फ्रूट्स जो हैं वो जलने का ख़तरा है। जी, 1 से 2 मिनट इनको फ्राई करने के बाद बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। और अब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। जी व्यूअर्स, तो मैंने दूध इसमें ऐड कर दिया है। 2 कप, 3 कप, 4 कप या 5 कप, जितना आपने बनाना है। उसके बाद मैंने इसमें हल्दी डाल दी है और अब साथ ही इसमें हम अपनी साफ की हुई किशमिश ऐड कर देंगे। तो देखिए व्यूअर्स, अब इसमें चीनी ऐड करने लगी हूँ। आप अपने टेस्ट के मुताबिक इसमें चीनी ऐड कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। सब चीज़ें ऐड करने के बाद अब हम इसको एक जोश देंगे, उबालेंगे, यानी अब इसकी पकाई करेंगे। यकीन माने इतनी अच्छी खुशबू आ रही है। जी जनाब, देखिए जोश आ गया है, हमारा मज़ेदार ज़बरदस्त काढ़ा तैयार है। अब मैं इसको सर्व करके आपको दिखाती हूँ। तो देखिए जनाब, हमारा गर्मा गर्म मज़ेदार टेस्टी काढ़ा तैयार है। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बनाकर ख़ुद भी पिएं, घर वालों को भी पिलाएं। ये आपकी सर्दियों में आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है, तो इसे ट्राई कीजिएगा। बहुत जल्द मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपनी मेज़बान नौशीन अली को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।